डियर व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अगर आप ऑनलाइन टाइपिंग सीखना चाहते हैं या ऑनलाइन टाइपिंग स्पीड चेक करना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि आप ये कहां से और कैसे कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी मासूमाना और यूट्यूब की दुनिया की घिसी पिटी तरीन सी रिक्वेस्ट कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली एंड क्विकली मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इससे बंदा नाचीज़ का फ़ायदा भी हो जाएगा और आपका नुकसान भी कोई नहीं होगा। और अगर बग़ैर किसी नुकसान के भी किसी का फ़ायदा करने की तौफीक ना हो तो मेरी तरफ़ से फिर भी दुआ है, अल्लाह आपका भला ही करे। चलिए दोस्तों, अपना ट्यूटोरियल स्टार्ट करते हैं। आपका मज़ीद वक्त ज़ाया नहीं करते। यहाँ मैं आपको एक छोटी सी बात और ऐड कर दूँ कि मैं शुरू में आपसे थोड़ी बात लंबी इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये मेरा वीडियो ट्यूटोरियल जो है ये बहुत छोटा सा है। इसलिए मैंने कहा चलो थोड़ा सा मतलब आपसे बात भी हो जाएगी और फिर ट्यूटोरियल भी बना लेंगे। तो चलिए मज़ीद ज़्यादा बात नहीं करते। आई नो कि लोग ज़्यादा बात सुनना पसंद नहीं करते, तो मतलब की बात करते हैं जी। चलिए, सबसे पहले आपको ओपन करनी पड़ेगी एक वेबसाइट है typingwala.com। इसको आपने गूगल सर्च में लिखकर आपने इसको ओपन कर लेना है। अब गूगल में तो आप सर्च कर ही लेंगे, बताने की ज़रूरत नहीं कि किस तरह से सर्च करना है। typingwala.com इसको आपने ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो एक सेकंड में आपको इसका फर्स्ट पेज वाला यहाँ होम पेज पे आपको ये एंटर का बटन नज़र आएगा जिसको आपने प्रेस करना है। और जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो आप यहाँ इस पेज पर आप आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको मुख्तलिफ़ ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं ऊपर से। इन ऑप्शंस में जो भी आपका मतलब जिसको भी आप अवेल करना चाहें आप कर सकते हैं। मतलब टाइपिंग टेस्ट, ये टॉप 200 वर्ड्स, एडवांस टेस्ट, ट्यूटोरियल्स, इसके बारे में ट्यूटोरियल्स होंगे। यहाँ पर आप इसको यहाँ से देख सकते हैं। टेक्स्ट प्रैक्टिस है, आप यहाँ पर सीख भी सकते हैं, प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। अब पैराग्राफ टेस्ट, अब यहाँ पर आपका जो अभी इस ट्यूटोरियल हमारा टॉपिक है कि हम ऑनलाइन टाइपिंग स्पीड किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो ये हम पैराग्राफ टेस्ट पे हमने क्लिक करना है और इसको अब जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से आप जो है अपनी टाइपिंग स्पीड चेक कर सकते हैं। अब इसका इंटरफ़ेस को मैं थोड़ा इसके इंटरफ़ेस का मैं ओवरव्यू आपको दे देता हूँ। बिल्कुल सिंपल सा है। वैसे तो जो भी टाइपिंग मतलब जिस किसी ने भी टाइपिंग सीखी होगी उसको मतलब इतनी इन सारी चीज़ों का तो उनको पता होगा कैरेक्टर्स के हवाले से। और स्पीड, WPM, एक्यूरेसी, स्पीड, चलो फिर अगर नहीं भी पता फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। अब ये जो देखिए ये फर्स्ट वाला यहाँ पर आपके करेक्टर्स शो हो रहे होंगे और ये सेकंड वाला है यहाँ पर आपकी स्पीड पर मिनट के हिसाब से जो है ये स्पीड यहाँ पर आपकी काउंट हो रही होगी। यहाँ पर एक्यूरेसी काउंट हो रही होगी और यहाँ पर भी स्पीड CPM यहाँ पर ये इसकी शो हो रही होगी। अब इसकी ये यहाँ से आप कोई लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं। उर्दू तो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है लेकिन हिंदी अवेलेबल इसमें। लेकिन क्योंकि हम यूजुअली तो इंग्लिश की टाइपिंग का ही टेस्ट लिया जाता है और वही ज़रूरी होता है। और इसके बाद है नेक्स्ट, आप देख सकते हैं कि सिलेक्ट पैराग्राफ। अब यहाँ से आप पैराग्राफ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखें बहुत सारे हैं, आप नीचे से कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी आप मुनासिब समझें। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ से अब पैराग्राफ्स जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। अब आ जाते हैं ये कि छोटा सा डेमो मेरे ख्याल में आपको दे दिया जाए यहाँ पर। चलो दे देते हैं आपको। असल में मैं डेमो क्योंकि मेरी टाइपिंग मैं इस वक्त जिस पोजीशन में ट्यूटोरियल को रिकॉर्ड कर रहा हूँ वहाँ पर मेरी पोजीशन ऐसी है कि मैं टाइपिंग जो है वो इजीली यहाँ पर नहीं कर पाऊँगा। फिर भी मैं आपको टाइपिंग इसका जो है दिखा देता हूँ। एक छोटा सा डेमो करके देखते हैं जी। अब जैसे आप यहाँ पर टाइपिंग स्टार्ट करेंगे तो ये इसका टाइम जो है वो काउंटडाउन इसका शुरू हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सॉरी एक सेकंड, ये मैं उर्दू से गुड EDCDU factor which plays a great role
the development of an individual as a country now. ओह ठीक है, हो गया जी। मैंने तो बहुत सारी गलतियां की हैं, मुझे पता है। अब ये देखें जी, ये रिज़ल्ट हमारे सामने है कि एक्यूरेसी मेरी 5% है और स्पीड है 7 अल्फाज पर मिनट के हिसाब से। बहुत ही बिल्कुल लो है मेरी स्पीड। तो नीचे ये यू आर बेटर देन ऑल ऑफ यूज़र 5%, यूर रैंकिंग इज़ लास्ट 24 आवर। ठीक है, अब ये देखिए समरी है। एक्यूरेसी 5%, टोटल वर्ड जो है 24 हैं, करेक्ट मेरा 1 है, इनकरेक्ट फॉर 23। गलत मैंने 23, क्योंकि असल में मैंने कहा ना, मैंने तो वो कीज़ के ऊपर जो उंगलियां थी वो भी सही नहीं रखी हुई थी, क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ डेमो देना था, आपको यहाँ पर अपनी स्पीड शो नहीं करनी थी। मेरी वैसे इतनी ज़्यादा स्पीड है नहीं, अगर होगी भी तो इतनी होगी बस 15-20 वर्ड पर मिनट के हिसाब से, ऐसा ही होगा। तो ये एक छोटा सा ट्यूटोरियल था ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट के हवाले से। होपफुली आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगा, यूज़फुल होगा। नेक्स्ट टाइम फिर किसी अच्छे से ट्यूटोरियल के साथ हाज़िर होते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। और आखिर में फिर वही छोटी सी रिक्वेस्ट जो मुझे उम्मीद है कि आप लोग एक्सेप्ट करेंगे, रिजेक्ट नहीं करेंगे, कि काइंडली चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपके लिए इन्फॉर्मेटिव से इन्फॉर्मेटिव ट्यूटोरियल लेके आऊँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।